अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज अप्रैल 2024 का दिन है और कनाडा में मॉन्ट्रियल में फिर स्नो गिर रही है और फिर से स्नो स्टॉर्म आया है। अबाउट 2 वीक्स अगो पहले आया था और ये देखिए अभी भी इस हफ्ते स्नो गिर रही है और ऑलमोस्ट 25 सेंटीमीटर स्नो गिर चुकी है अभी तक। रात से स्नो स्टॉर्म स्टार्ट हुआ और अभी सुबह के 11 बज रहे हैं और अभी तक स्नो गिर रही है। ये देखिए अभी कुछ ही देर पहले स्नो रिमूविंग वाले आए थे और उन्होंने मेरी ड्राइववे क्लीन की है, इसीलिए मेरी ड्राइववे क्लीन है। अदरवाइज ये कुछ देर पहले तक फुल थी स्नो से। आप ये देख सकते हैं अभी कितनी स्नो गिरी थी, ये देखिए। और इस साइड से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी पहले की है। अभी मुसलसल सारा दिन स्नो गिरती रहेगी। लेकिन यहाँ की अच्छी बात ये कि यहाँ जितनी चाहे स्नो गिर जाए, रोड्स यहाँ के हमेशा क्लीन होते हैं।